हेलो गाइज, आई एम हितराम फ्रॉम एनसीआर राइडर्स। तो गाइज आज की हमारी वीडियो है वो है कि एक 2002 मॉडल बुलेट हमारी शॉप पे आई है और उसमें बॉडी पेंट का काम कराना है, यानी कि जो उसकी बॉडी है उसको रिस्टोर कराना है। तो गाइज उसमें कई काम होने हैं, पेंट का काम होना है, सर्विस का काम होना है और बफिंग वगैरह काफ़ी आइटम का काफ़ी काम होना है। तो चलिए शुरू करता हूँ मैं वीडियो को। और गाइज ये जो हमारी वीडियो है इसमें हम उसका आधा पार्ट ही दिखा पाएंगे, क्योंकि बाइक को खोलने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो अगर हम उसको फिट भी उसी वीडियो में कर देंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो ये देखिएगा, ये है हमारी बुलेट 350 स्टैंडर्ड 2002 मॉडल। अब हम इस पूरी बाइक को खोल देंगे आपके सामने और इसका सामान पेंट पे जाएगा।
तो ये देखिए गाइस, पूरी बाइक को हमने खोल दिया है। इसका जो हेडलैम्प केसिंग है, जितने भी पार्ट्स इसमें लगे हुए थे सबको अलग कर दिया। अब शॉकर भी निकाल दिए, एलो व्हील वगैरह सब निकाल दिए। अब इसमें से जो सामान पेंट का है वो पेंट पे जाएगा, और जो सामान ख़राब हो चुका है वो नया चेंज होगा। तो अब हम इसके मडगार्ड इसमें नए डालेंगे। तो इसकी कमानियाँ निकाल लेते हैं हम, यानी कि जो हमारी साइड की तान है उसको निकाल लेते हैं, क्योंकि इसके दोनों मडगार्ड गल गए और मैंने मडगार्ड नए मंगाए, और वो भी विदाउट पेंट। तो गाइस वो मडगार्ड थोड़े सस्ते पड़ते हैं, आपके बजट के अनुसार आप जेन्युइन भी डाल सकते हो, लेकिन ये मद्रास का माल है, यानी कि ये जो मडगार्ड है वो मद्रास के हैं। तो गाइस ये देखिए, मैं दिखाता हूँ क्या क्या सामान इसका पेंट पे जाएगा। ये देखिए गाइस, टंकी है, हमारी चेसी हो गई, और चेसी बिल्कुल साफ़ है, इसकी रिपेयर कराने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कहीं से वेल्डिंग होगी। और इसका फ्यूल टैंक आप देख रहे हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है। ये देखिए दोनों मडगार्ड ये गल गए। तो ये देखिए वेंडर के दोनों मडगार्ड इसमें चेंज होंगे। मेटल हैवी है, क्वालिटी हैवी है, अगर अच्छे से पेंट हो जाएंगे तो सालों साल चलेंगे। गाइस ये फ़िल्टर बॉक्स, यानी कि जो हमारा बॉक्स है एयर का, ये ख़राब हो चुका है, ये नया चेंज होगा। ये चैन कवर भी नया चेंज होगा। मेन स्टैंड वगैरह सब पेंट हो जाएंगे, बिल्कुल न्यू जैसे हो जाएंगे। और ये हमारे साइड पैनल, यानी कि टूल बॉक्स और एयर फिल्टर बॉक्स, ये दोनों पेंट हो जाएंगे। नंबर प्लेट नहीं डलेगी, साइड कमानी निकाल दी है, दोनों शॉकर ट्यूब पेंट हो जाएंगी। तो गाइस ये देख लीजिए, सारा सामान पेंट का है। जैसे ही सारा सामान पेंट हो जाएगा तब हम इसकी फ़िटिंग स्टार्ट करेंगे। गाइज अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसका जो दूसरा पार्ट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा, कि उसमें बाइक दिखाएंगे कि कैसी बाइक बन के सामने आई है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।